आप अपना नाम बताइए। अंजलि गुप्ता, रेजिडेंट सेक्टर 41 B27। B27। ओके। तो आज आप हमारे इस हेल्थ कैंप में आपने पार्टिसिपेट किया है जो कि 17 जुलाई 2023 को हुआ है। तो अभी ये आपको कैसे पता चला और आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है, इसके बारे में थोड़ा बताइए। ग्रुप पे ये मैसेज आया था, आज ही आया था और हमने उसको पढ़ा तो हमने इनसे अपॉइंटमेंट लिया और आज काफ़ी मेरे को रिलीफ मिला है इस एक ही सेशन से, जो कि मेरा 5 साल पुराना दर्द था और 80% इसमें मेरा काफ़ी रिलीफ मिला है मुझे इसको ठीक है। इसमें से। ठीक है, तो आप जो और लोग हैं हमारे को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे देखते हैं या हमारे को इस ट्रीटमेंट के बारे में सर्च कर रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे कि ये एक मेडिसिन विदाउट मेडिसिन ट्रीटमेंट है, ट्रीटमेंट, तो क्या ये इतना इफेक्टिव है कि बिना दवाई के भी काम कर रहा है? हाँ बिल्कुल कर रहा है, बिना दवाई के भी काम। आप हर किसी जिसको पेन है उसको इस यहाँ का फैसिलिटी का फ़ायदा उठाना चाहिए। ओके, थैंक यू।